दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है जिस कंफर्ट को आप डेली एंजॉय करते हो उसके पीछे कितना सीक्रेट छुपा हुआ है। चाहे आप घर में हो, ऑफिस में, कार में, बस में, ट्रेन में, प्लेन में, क्रूज में, सबमरीन में या फिर अंडरग्राउंड में, एक ही चीज सब जगह कॉमन है, ऑक्सीजन और कंफर्ट। और ये पॉसिबल सिर्फ एचवीएसी और इंजीनियरिंग की वजह से। दोस्तों, मैं आपको एचवीएसी और इंजीनियरिंग की दुनिया का वर्ल्ड टूर करवाने वाला हूँ, सिंपल लैंग्वेज और रियल एग्जाम्पल के साथ। और अगर आप भी इस टूर का हिस्सा बनना चाहते हो तो कर दीजिए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। चलिए मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए स्टे कूल, स्टे सेफ, बाय बाय।